1,82,000 जो मार्केट का रेजिस्टेंस एरिया है, मार्केट उसको ब्रेक करके मेंटेन नहीं कर पा रही है, वहीं से मार्केट बाउंस बैक अगेन नीचे की तरफ आ जाती है। और जो है 1,80,000 मार्केट का एक सपोर्ट एरिया है, मार्केट उसको भी ब्रेक नहीं कर रही, उसके ऊपर ही अपना काम करवा रही है। तो चलिए जानते हैं पीएसएक्स रेडार में। दिस इज मोहम्मद अहमद फ्रॉम स्टॉक मास्टर। मार्केट जो है 1,81,310 इंडेक्स क्लोज हुआ है 119 पॉइंट माइनस। टॉप एक्टिव स्टॉक की बात करें, सीनर्जी में आज अच्छा वॉल्यूम लगा और अपर कैप लगा, इसमें 1 रुपये 19 पैसे का 17 करोड़ और 35 लाख शेयर का काम हुआ। पीओपी में अच्छा वॉल्यूम लगा 6 करोड़ और 16 लाख शेयर का 1 रुपये 18 पैसे माइनस बंद हुआ है। टीपीएलपी में अच्छा वॉल्यूम लगा और अच्छी इसने क्लोजिंग दी है, 70 पैसे प्लस की 5 करोड़ शेयर का काम हुआ इसके अंदर। यूनिटी ने अच्छी मूव दिया, 53 पैसे प्लस बंद हुआ है, 4 करोड़ और 42 लाख शेयर का काम हुआ है। टीआरएल ने अच्छा वॉल्यूम लगाया और अपर कैप लगाया 6 रुपये 36 पैसे का 70 रुपए का ऊपर क्लोज हुआ है, ये 4 करोड़ शेयर का वॉल्यूम लगा इसके अंदर। टीपीएल में भी अच्छा वॉल्यूम लगा है, इसने भी अपर कैप के करीब मूव दी है, 1 रुपये 94 पैसे प्लस बंद हुआ 3 करोड़ और 18 लाख शेयर का काम है। टॉप एडवांस की बात करें तो रूबी टेक्सटाइल अपर कैप लगा है, आसिम टेक्सटाइल अपर कैप लगा है और जो है केओटीएम अपर कैप लगा है, डीएसआई अपर कैप लगा है, पीआरएल सी एनर्जी ये दीगर शेयर अपर कैप लगे जो हमारे रिकमेंडेड किए गए थे। टॉप डिक्लाइन की बात करें तो हप्पू में एक बड़ा डिक्लाइन आया, 12 रुपए और 22 पैसे माइनस बंद हुआ, 5% माइनस बंद हुआ ये। और पीएमएल और दीगर सट्टे वाले शेयर लोग लगे तो 1,82,000 के अब मार्केट जब तक क्लोज ना करे और मेंटेन ना करे वहां पे, तो आपको जो है प्रॉफिट टेकिंग रेफर करी थी, आप जरूर प्रॉफिट टेकिंग लाजमी करें वहां पे। 182 के करीब मार्केट वहीं से रिवर्स हो जाती है। 1,80,000 जब मार्केट उसके ऊपर ही काम कर रहा है तो बुलिश ट्रेंड चल रहा है। मार्केट वो अगर 180 के लेवल ब्रेक करती है तो 177 का सपोर्ट बनती है, फिर जो है नेक्स्ट सपोर्ट है 175। तो मैं वहां रेफर करूंगा कि आप प्रॉफिट जो है एक्यूमुलेशन थोड़ी थोड़ी करिएगा, ताकि आपको जो है जब आगे मार्केट ऊपर है तो आपको एक अच्छा प्रॉफिट हो। 182 के करीब आप लाजमी प्रॉफिट टेकिंग करें और सेक्टर सेक्टर रोटेशन करते रहें। जैसे आपने ऑयल एंड गैस में कर लिया, कमा लिया, तो फिर जो है आप फर्टिलाइजर सेक्टर में, फर्टिलाइजर से कमा लिया बैंकिंग सेक्टर में। जिस तरीके से आपको जो है रिफाइनरी सेक्टर का पूरा हमने एक चांद दिखाया था, आज रिफाइनरी सेक्टर ने भरपूर चांद दिखाई। एटीआरएल अच्छा चलाया, एनआरएल अपर कैप, पीआरएल अपर कैप, सीएनजी अपर कैप, आपको एक टाइम से रिफाइनरी सेक्टर बोलते हुए आ रहे हैं। अगर आपने बाइंग की होती तो आप प्रॉफिट टेकिंग में होते, और अगर आपने बाइंग नहीं की तो अभी भी इसके अंदर बहुत जगह है और बहुत एक्यूमुलेशन करने की जगह है। आपको जाते हैं टू स्टॉक ऐसे बताएंगे जो आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे आने वाले दिनों में। यूनिटी जो आपको एक अच्छा प्रॉफिट दे सकती है, अपने जो है रेजिस्टेंस एरिया को एक जो है मेंटेन कर लिया इसने 12 रुपए पे अब, ये यहाँ से अच्छी क्लोजिंग देगा, यहाँ से एक अच्छी ग्रोथ देगा और आपको जो है 14.5-15 रुपए की अच्छी रेंज मिल जाएगी इसके अंदर प्रॉफिट टेकिंग करने की। सेकंड स्टॉक बात करते हैं मेपल लीफ सीमेंट। ये एक अच्छी सपोर्ट पे अपने खड़ा हुआ है और जो है अपने जो रेजिस्टेंस एरिया है वो ब्रेक कर चुका है 102 रुपए का। आज भी तकरीबन 103 रुपए के अराउंड इसने क्लोजिंग दी है। आपको यहाँ से 106-107 रुपए के आराम से इसके अंदर जो है टारगेट मिलेगा और सेलिंग करने का मौका मिलेगा। थैंक यू सो मच।